काफ़ी थक चुके हैं हम, जा रहे हैं रास्तों में। और देख सकते हो ये मेरे दोस्त को नमकीन खाने का मन कर रहा है, पर ये नमकीन के ये रास्ता दिखाई दे रहा है गाइस, सीक्रेट कुछ हो सकता है यहाँ पे। तो आई थिंक अब हमें यहाँ शॉर्टकट मारना चाहिए। थोड़ा सा कीचड़ है, अरे कहाँ जा रहे हैं, पर हम जा सकते हैं। कम ऑन, तुझे नहीं जाना, मत जा। लेट्स गो गाइस। बाइक की चाबी रख दी बस। यहाँ कुछ औजार से पड़े हुए हैं। भाई तो चूचू कर रहा है बे। क्या चूचू कर रहा है? क्या कर रहा सांप सांप सांप। है? धीरे बोला कर। किंग कोबरा आएगा भी, निकल के देख। ओ भाई, मैंने सुना है ऐसे ऐसे जंगलों में ना डैश डैश बहुत निकलते हैं। जो पता लगे आतंकवादी बढ़ रहे हो इसमें है ना। छुप के बैठे हो बात करने के लिए। वाह, थक गया हो? हमें कुछ भी नहीं पता गाइस, ये रास्ता कहाँ जाता है, बस हम चले जा रहे हैं। अरे कहीं ना कहीं मंजिल तक तो पहुंचा ही देगा। इतना तो पता है, मेरी गर्लफ्रेंड तक जरूर लेके नहीं जाएगा। अगर जाएगा ये रास्ता तो हम सब भी चल जाएंगे भाई। मैं तो तैयार हूँ भाई मेरी गर्लफ्रेंड। थक गया, पैर जवाब दे रहा है। भाई, चल रहा हूँ। तकलीफ हो। आ गया रास्ता, आ गया रास्ता, आ गया। अबे स्टे कर लो। ओ रेस्ट कर लो यार, बहुत थक गए। आ गया आ गया आ गया। उफ, बता, अभी साला बाइक से नहीं आते इतना दूर। गाइस पैर जवाब दे रहे हैं। बुरा हाल हो गया। उसके बाद का नज़ारा देख लो गाइस, कैसा रहा। सारे थक गए गाइस। सर कुछ कहना चाहोगे? थक गया बहुत यार। ओए, इसका घर बार नहीं है। ये देख लो गाइस, सब पड़ गए हैं।